السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد قال الله تبارك وتعالى أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي میں آپ تمام بھائیوں اور بہنوں کا استقبال کرتا ہوں ہمارے اس پروگرام خلاصہ قرآن میں. الحمدللہ ہم نے 8 پارے مکمل کیے. آج انشاءاللہ ہم لوگ پارہ نمبر 9 کا خلاصہ دیکھیں گے. کل جو ہم نے 8ویں پارے کا خلاصہ دیکھا تھا اس میں ہم نے آخر میں پڑھا تھا کہ اللہ رب العالمین نے 6 انبیاء اکرام کا تذکرہ کیا, ان کی دعوت کا تذکرہ کیا, اور جو ان کی قوم نافرمان قوم تھی ان لوگوں کا تذکرہ اللہ رب العالمین نے کیا. اس پچھلے پارے کے آخر میں اللہ رب العالمین نے حضرت شعیب علیہ السلام کا ذکر کیا کہ حضرت شعیب نے اپنی قوم کو دعوت دی, اللہ کی طرف بلایا, ان کو ان کے فتنہ و فساد سے روکنے کی کوشش کی, ان کے فتنہ و فساد پر روک ٹوک لگانے کی کوشش کی. تو ان کے قوم کے جو سردار تھے, جو متکبرین تھے, ان لوگوں نے حضرت شعیب علیہ السلام سے کہا کہ اے شعیب, تم اور تمہارے جو ساتھی تم پر ایمان لا چکے ہیں, یا تو ہم تمہیں ہماری بستی سے نکال دیں گے یا تو تم واپس سے ہمارے دین میں داخل ہو جاؤ. حضرت شعیب علیہ السلام نے ان لوگوں سے کہا کہ ایسا نہیں ہو سکتا, تمہیں جو کرنا ہے کر لو, میں اللہ رب العالمین پر بھروسہ کرتا ہوں. اسی قصے کا آدھا اللہ رب العالمین نے 8ویں پارے کے آخر میں ذکر کیا ہے, اور حضرت شعیب کا آدھا قصہ اللہ رب العالمین نے 9ویں پارے کی ابتدا میں ذکر کیا ہے. یہ 9ویں پارے کی ابتدا میں حضرت شعیب نے ان کا انکار کیا, اور پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین نے اسی پارے کی ابتدا میں کہا کہ ہم لوگ جو ہے, یہ اللہ رب العالمین کی سنت رہی ہے کہ جب کبھی نافرمان قوم اپنے انبیاء کی تکذیب کرتی ہے, ان کی نافرمانی کرتی ہے, تو اللہ رب العالمین اس قوم کو طرح طرح سے آزماتا ہے, ان کو جو ہے مشکلات میں, پریشانیوں میں دوچار کرتا ہے تاکہ وہ سدھر جائے, وہ اپنی اصلاح کر لے. لیکن اگر وہ اپنی اصلاح نہیں کرتی ہے تب اللہ رب العالمین ان پر اپنا عذاب نازل کرتا ہے اور ان لوگوں کو اللہ رب العالمین نست و نابود کر دیتا ہے. اس بات کا ذکر اللہ رب العالمین نے 9ویں پارے کی ابتدا میں کیا. اس کے بعد آیت نمبر 96 میں اللہ رب العالمین نے ایمان اور تقویٰ کے فوائد بیان کرتے ہوئے کہا وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَىٰ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ, کہ اگر یہ بستی والے اللہ رب العالمین پر ایمان لا لیتے اور اللہ کا تقوی اختیار کرتے, پرہیزگاری اختیار کرتے, تو اللہ رب العالمین نے کہا کہ آسمانوں اور زمین کے برکات اللہ رب العالمین ان کے لیے کھول دیتا. ولیکن کذبوا, لیکن ان لوگوں نے انکار کیا. ہاں فأخذناهم بما كانوا يكسبون, اللہ تعالی نے کہا کہ ان کے اعمال کی وجہ سے اللہ رب العالمین نے ان کو پکڑ لیا. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے کہا کہ اگر کوئی شخص اللہ پر ایمان رکھتا ہے, اس کا تقوی اختیار کرتا ہے, اس سے ڈرتا ہے, تو ایسی صورت میں اللہ رب العالمین ان کو دنیا میں برکت عطا کرتے ہیں. وہ لوگ جو کہتے ہیں ہمارے مال میں برکت نہیں ہو رہی ہے, ہمارے گھر میں برکت نہیں ہو رہی ہے, ہماری دیگر چیزوں میں برکت نہیں ہو رہی ہے, تو وہ لوگ سن لے, وہ سن لے. ایک وجہ اللہ رب العالمین نے ایک ذریعہ یہاں پر بتایا برکت کا کہ اللہ رب العالمین کا تقوی اختیار کرو, اللہ رب العالمین پر ایمان رکھو, اللہ رب العالمین برکت عطا کرے گا. دوسرا سورہ نوح میں اللہ تعالی نے کہا فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا یرسل السماء علیکم مدرارا ویمددکم باموال وبنین ویجعل لکم جنات ویجعل لکم انہارا. تم اللہ رب العالمین سے استغفار کرو, اپنے گناہوں کی معافی طلب کرو, اللہ رب العالمین تمہاری اولاد میں برکت دے گا, اللہ رب العالمین تمہارے لیے جو ہے باغات تمہارے لیے مہیا کر دے گا. لہذا استغفار بھی یہ برکت کا ذریعہ ہے. تو مجھے اور آپ کو چاہیے کہ ہم ان چیزوں پر عمل کریں. اس کے بعد اللہ رب العالمین نے آیت نمبر 105 سے 122 کے درمیان میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کا وہ واقعہ جو جادوگروں کے ساتھ پیش آیا تھا, حضرت موسیٰ فرعون اور جادوگروں کا واقعہ, اس کو اللہ رب العالمین نے ذکر کیا. اللہ تعالیٰ حضرت موسیٰ نے کہا وقال موسیٰ یا فرعون انی رسول من رب العالمین, اے موسیٰ نے فرمایا کہ اے فرعون, میں اللہ رب العالمین کی جانب سے بھیجا گیا پیغمبر ہوں, میں اللہ کی جانب سے بھیجا گیا پیغمبر ہوں. جب فرعون نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنے دربار میں بلایا, جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی نبوت کی نشانی اور معجزہ دکھاتے ہوئے فرعون کے سامنے لاٹھی پھینک کر کے اس کو سانپ بنا دیا, تو فرعون نے ان کو اور ان کے بھائی ہارون کو روک
लिया और पूरे शहर में मुनादी कर दी कि जहां कहीं भी जादूगर है सब लोग जमा हो जाए, क्योंकि फिरौन और उसके दरबारी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मौजज़े को जादू समझ रहे थे। लिहाजा उन लोगों ने तमाम जादूगरों को जमा किया। और आपको पता होना चाहिए वो दौर जादूगरों का दौरा था। उस वक्त उस दौर में बहुत सारे जादूगर उस दौर में पाए जाते थे, हर घर में एक ना एक जादूगर हुआ ही करता था। लिहाजा पूरे शहर से जादूगरों को जमा किया गया और जादूगरों ने फिरौन के सामने ये बात रखी कि अगर हम मूसा पर गालिब आ गए ना तो तुम हमें तोहफे तहाइफ से नवाजोगे, इनामात से नवाजोगे। बाकायदा फिरौन ने यह कह करके रखा था कि हर घर में जादूगर होना चाहिए। लिहाजा उस दौर में बहुत सारे जादूगर थे, सबको जमा किया गया। अब वक्त आया मुकाबले का। उन जादूगरों ने हजरत मूसा से पूछा, क्या पूछा? क़ालू या मूसा इम्मा अन तुल्किया व इम्मा अन नहकुना नहनुल मुल्कीन, कि ऐ मूसा तुम अपनी लाठी फेंकते हो या पहले हम फेंक दें। देखिए कैसा जज्बा, यानी उनको पूरा यकीन था कि वो लोग जीतेंगे, मूसा अलैहिस्सलाम को हरा देंगे, इस बात का उनको पूरा यकीन था। इसीलिए उन्होंने कहा कि तुम फेंको या हम फेंके, हारना तो तुम्हें ही है। लिहाजा हजरत मूसा से कहा कि तुम फेंकते हो या हम फेंके। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि तुम लोग फेंको। قال القوا, मूसा अलैहि सलाम ने कहा तुम लोग डाल दो। उन लोगों ने लाठियां डाल दी। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है फलम्मा अल्क़ौ सहरु अयुनन नासि वस्तरहबुहुम वजाउ बिसहरिन अज़ीम, जब उन लोगों ने लाठियां फेंकी तो वो सब के सब जो है उन लोगों ने नज़रों को, लोगों की नज़रों को धोखा दे दिया। हाँ, लोगों की नज़रों को धोखा दे दिया और लोग घबरा गए कि ये तो बहुत बड़ा जादू है। उसके बाद फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की तरफ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वही की वअवहैना इला मूसा अन अल्क़ी असाक, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हजरत मूसा की तरफ वही की कि तुम आसा डाल दो। जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने लाठी डाल दी फ़ैदा हिया तलकफ़ मा यफ़िकून, तो वो लाठी सांप बन करके उनके जितने खेल थे उन तमाम चीज़ों को, उनके तमाम सांपों को उस सांप ने खा लिया। यानी जादूगरों ने सांप बनाया लाठी डाल करके, जैसे ही हजरत मूसा ने लाठी डाली वो लाठी भी सांप बन गई और वो सारे सांपों को जो वहाँ पर मौजूद थी उन तमाम सांपों को जो है खा गई। जब जादूगरों ने ये देखा तो वो समझ गए कि ये किसी इंसान का काम हो ही नहीं सकता, ये किसी भी तरह से कोई जादू हो ही नहीं सकता कि उनके सांपों को खा लिया जाए। इसीलिए उन लोगों ने कहा क़ालू आमन्ना बिरब्बिल आलमीन रब्बी मूसा व हारून, उन लोगों ने कहा तमाम के तमाम जादूगरों ने बैक वक्त कहा, जबकि वो मूसा से जो है नफरत करते थे, वो फिरौन से मोहब्बत करते थे, वो फिरौन से डरते थे, उसके बावजूद उन तमाम के तमाम जादूगरों ने हजरत मूसा का मौजज़ा देख करके कहा कि हम लोग रब्बुल आलमीन पर ईमान लाते हैं, रब्बुल आलमीन पर ईमान लाते हैं। और उसी के साथ साथ इस बात की वजाहत कर दी, क्योंकि फिरौन भी अपने आप को रब्बुकुमुल आला कहते थे ना, अना रब्बुकुमुल आला। लिहाजा उन्होंने ये सोचा कि कहीं ऐसा ना हो कि फिरौन समझे उस पर ईमान लाया, बल्कि उन्होंने इस तरफ इशारा कर दिया, कहा रब्बी मूसा व हारून, मूसा और हारून के रब पर हम ईमान लाते हैं। अल्लाह अकबर। देखिए एक डरने वाले लोग, जब अल्लाह का डर दिल में आ गया तो फिर सारी दुनिया का डर मिट गया। इसके बाद फिरौन ने उनसे कहा, उन जादूगरों से, قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم, फिरौन ने उनसे कहा कि तुम लोग ईमान ला लिए मेरी इजाज़त के बगैर। अल्लाह अकबर। अक़ल देखिए कैसी बेवकूफ़ लोग होते हैं। यानी जो आदमी शिर्क में मुबतला होता है, मुशरिक बनता है ना, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसकी अक़ल को मांद कर देता है। तो क्या तेरी इजाज़त से ईमान लाएंगे? हाँ, फिरौन कहता है मेरी इजाज़त के बगैर तुमने ईमान ला लिया। फिर उनसे कहता है लाउक़त्तिअन्ना अयदियकुम व अर्जुलकुम मिन खिलाफिन औ थुम्मा लउसल्लिबन्नकुम अजमईन, फिरौन ने कहा कि अभी मैं तुम्हारे पैरों को, हाथों और पैरों को तुम्हारे कटवा दूंगा मुखालिफ जानिब से, राइट हैंड लेफ्ट पैर और फिर लेफ्ट हैंड राइट पैर, इस तरह से मुखालिफ जानिब से तुम्हारे हाथों को मैं कटवा दूंगा और तुम सबको सूली दे दूंगा। इसके ताल्लुक से ताहा में, सूरह ताहा आयत नंबर 72 में, 72 में जिक्र है कि फिरौनियों ने, यानी ये जादूगरों ने फिरौन को जवाब दिया था फ़ख़्ज़ीमा अंतकाज, फिरौन तेरे को जो करना है कर ले, इन्नमा तक़्ज़ी हाज़िहिल हयातुद दुनिया, इसलिए कि तेरा बस तो सिर्फ इसी दुनिया तक चल सकता है ना, आखिरत में तो तेरा बस चलेगा नहीं, वहां तो हमारे रब का सब कुछ चलने वाला है, लिहाजा तू कर ले फ़ख़्ज़ीमा अंतकाज, जो तुझे करना है कर ले, इस दुनिया में ही तेरा जो कुछ है चलेगा। तो इसके बाद फिर जो है, जब यह वाकया हो गया, इन तमाम लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया, मुसलमान हो गए, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम और हारून अलैहिस्सलाम के रब पर ईमान ला लिया, यहां तक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बस इसका जिक्र किया। और इसके बाद फिर जो है, जब यह वाकया पेश हो गया तो लोग और ज्यादा फिरौन से डरने लगे, इस तौर पर कि फिरौन ने इरादा किया था कि दोबारा वो बच्चों को कत्ल करेगा, बच्चियों को जिंदा छोड़ देगा, इसी तरह से और तरह तरह
तरह के फितना व फसाद फैलाने का जो है उसने इरादा किया था। लिहाजा इस वजह से और लोग उससे जो है फिरौन से डरने लगे। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन लोगों से कहा, قال موسى لقومه استعينوا بالله واصبروا, कि ऐ मेरी कौम के लोगों, तुम अल्लाह रब्बुल आलमीन से मदद तलब करो और अल्लाह सब्र करो, सब्र करो, ان الارض لله يرثها من يشاء, कि ये ज़मीन जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन की विरासत है, ये किसी की ज़मीन नहीं है, ये सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन की है, लिहाजा ये अल्लाह की ज़मीन है, अल्लाह जिसको चाहे इसका मालिक बना दे। वलआक़िबतु लिलमुत्तकीन, और अच्छा अंजाम मुत्तकियों ही के लिए है। قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون, और करीब है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि बहुत जल्द अल्लाह रब्बुल आलमीन दुश्मन को हलाक कर देगा, तुम्हारे दुश्मन को हलाक कर देगा और तुम्हें इस ज़मीन का खलीफा बनाएगा, ताकि वो देखे कि तुम कैसे अमल करते हो। यहाँ तक अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत मूसा, फ़िरौन और जादूगरों का मुकम्मल वाक़या बयान किया। अब इसके बाद आयत नंबर 130 से 137 के दरमियान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आले फ़िरौन, उनकी सरकशी, उन पर मुख्तलिफ किस्म के आज़ाब का जिक्र किया और उनको डुबाए जाने का जिक्र किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, वलकद अखदना आला फ़िरौन बिस्सिनीना वनक्सिम मिन अस्समराती लअल्लहुम यद्दकरून, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फ़िरौनियों को कहत साली में मुबतला किया, यानी अज़ाब अल्लाह रब्बुल आलमीन का देखिए किस किस तरह से उतरा उन लोगों की ज़िंदगी में। सबसे पहले तो अल्लाह ताला ने उन लोगों को कहत साली से जो है दोचार किया, खाने के लिए कुछ नहीं होता था, पीने के लिए कुछ नहीं होता था, तड़पते थे खाने पीने के लिए, ऐसी कहत साली अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन लोगों पर नाजिल कर दी। इसी तरह से अल्लाह ताला ने फलों में कमी कर दी, फल उनके पास नहीं मौजूद होते थे ताकि वो लोग नसीहत हासिल करें। उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा, फ़अरसलना अलैहिमुत तूफ़ान, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन पर तूफ़ान नाजिल कर दिया, तूफ़ान नाजिल कर दिया, हर जगह से जो है तूफ़ान आ रहा है तकलीफ़ में, परेशानी में। इसी तरह से फ़अरसलना अलैहिमुत तूफ़ान वल जराद, इसी तरह से टिड्डियाँ अल्लाह ताला ने उनके ऊपर भेज दी, टिड्डियाँ जो खेत के खेत साफ करके जाने चली जाती है, लिहाजा ये टिड्डियाँ उनकी फसलें तबाह कर दिया करती थी, इतना ख़तरनाक आज़ाब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने भेजा। उसके बाद वलकुम्मल, इसी तरह जुओं का आज़ाब, जुओं का आज़ाब, हर जगह जू उनके सरों में, उनके जिस्म में, हर जगह जू रेंगती थी, इस तरह का ख़तरनाक आज़ाब। इसी तरह वज़्ज़फ़ादिअ, इसी तरह अल्लाह ताला ने उन लोगों के अंदर जो है मेंढक का आज़ाब डाल दिया था, मेंढक का आज़ाब, उनके खाने में मेंढक, उनके बर्तनों में मेंढक, उनके बिस्तरों में मेंढक, हर जगह मेंढक हो जाते थे, इतने मेंढक कि उन लोगों का जीना मुश्किल हो गया था इन लोगों की वजह से, अल्लाह ताला ने वो भी आज़ाब भेजा। और उसी तरह वद्दम, खून का आज़ाब, पीने के लिए पानी नहीं होता था, पानी उठाते थे पीने के लिए वो खून बन जाता था, लिहाजा इस तरह से इतने सारे मुसलसल जो है अलग अलग वक्त में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इतने अज़ाब उन लोगों पर नाजिल किए, इतनी नेमतें इन लोगों को दी, उसके बावजूद बनी इसराइल ईमान नहीं लाए, वो लोग सही नहीं हुए, सही रास्ते पर नहीं आए। अल्लाह ताला ने कहा इतने सारे अज़ाब देने के बावजूद फस्तकबरू व कानू कौमन मुजरिमीन, ये मुतकब्बिर कौम थी, इन लोगों ने इस्तिकबार किया, तकब्बुर किया और ये मुजरिम कौम थी। उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा, फ़ंतकमना मिनहुम फ़अग़रक़नाहुम फ़िल यम, फिर हमने इनसे बदला लिया और इनको समंदर में गर्क कर दिया, इनको डुबो दिया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है यहाँ पर बहुत इन लोगों के जो बनी इसराइल पर तरह तरह के आदाबात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो नाजिल किए थे उनका जिक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन आयतों में किया। इसके बाद आयत नंबर 142 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के उस वाक़े को जिक्र किया है जो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन के दीदार की ख्वाहिश जाहिर की थी। हज़रत मूसा के ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, قال ربي أرني أنظر إليك, हज़रत मूसा ने कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन मैं तुझे देखना चाहता हूँ, मैं तेरा दीदार करना चाहता हूँ, मैं अपने रब को देखना चाहता हूँ। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, قال لن تراني, ऐ मूसा तुम मुझे नहीं देख सकते, तुम्हारी इतनी वसात अभी नहीं है, इतनी वक़ात अभी नहीं है कि तुम मुझे देख पाओ, तुम्हारी आँखों में वो रोशनी नहीं है जो अपने रब को देख सके। लिहाजा हज़रत मूसा से कहा, मूसा तुम मुझे नहीं देख पाओगे, ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني, अल्लाह ताला ने कहा लेकिन एक बात हो सकती है, उस पहाड़ की तरफ देखो, जो ये बुलंद बाला पहाड़ है इसकी तरफ देखो, अगर ये इसकी तरफ देखते रहो, अगर ये जो है सही सालिम रहा अपनी जगह पर तो फिर तुम मुझे देख पाओगे। फलम्मा तजल्ला रब्बहु लिलजबल जअलहु दक्कन व खर्र मूसा सईका, जैसे ही अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी एक ज़रा सी हल्की सी तजल्ली उस पहाड़ के ऊपर नाजिल कर दी, पहाड़ रेजा रेजा हो गया, पहाड़ रेजा रेजा हो गया, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम गिर करके बेहोश हो गए।
और जब होश आया अल्लाह ताला कहता है फलम्मा फाक काला सुबहानक तुबतु इलैका व अना अव्वलुल मुमिनीन। जब होश आया तो कहने लगे अल्लाह रब्बुल आलमीन तू पाक है हर ऐब से, मैं अपनी बात पर तौबा करता हूँ और मैं पहले ईमान लाने वालों में से हो जाता हूँ। यह आयत मुझे और आपको बताती है ना कि दुनिया की आँखें हमारी इस काबिल नहीं है कि हम अपने रब का दीदार करें। जैसे हज़रत मूसा ने कलाम तो किया लेकिन दीदार नहीं कर पाए, अपने रब को नहीं देख पाए। उसके बाद आयत नंबर 144 से 146 के दरमियान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर जो तौरात नाजिल की थी और उसकी तालीमात जो दी थी उसके ताल्लुक से जिक्र किया। अल्लाह ताला ने फरमाया قال يا موسى إني استفيتك على الناس برسالتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين। कि ऐ मूसा हमने तुम्हें दूसरों के मुकाबले में तरजीह दी है अपनी हम कलामी के लिए और इसी तरह से जो है अपनी रिसालत के लिए, तो आप इसको ले लीजिए और अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र अदा करिए। उसके बाद अल्लाह ताला ने कहा वकतबना लहू फिल अलवाही मिन कुल्ली शैइन व मौईदतन व तफसीलन लिकुल्ली शैइ फखुधहा बिकुव्वतिन व अमुर कौमक याखुधुहा बिअहसनिहा सौरीकुम दारल फासिकीन। कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने चंद तख्तियों पर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अहकामात लिख के दिए, यानी तौरात अल्लाह ताला ने तख्तियों की शक्ल में हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दिया और उसमें चंद अहकामात लिख के दिए, यानी हिल्लत और हुरमत और सारी चीज़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन लिख करके हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को दी और कहा इसको लो और जो है इसके मुताबिक अमल करो। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहा कि अपनी कौम को हुक्म दो कि वो इसके अहकामात पर अमल करें। इसके बाद आयत नंबर 148 से 155 के दरमियान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के उस वाक़े को ज़िक्र किया कि जब सामिरी ने उनकी कौम को बछड़े की इबादत में लगा दिया था। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने कोहे तूर पर बुलाया था 40 रातों के लिए। जब हज़रत मूसा वहाँ चले गए तो उन्होंने यहाँ पर अपना नायब हज़रत हारून अलैहिस्सलाम को बना करके रखा था, लेकिन जब हज़रत हारून अलैहिस्सलाम वहाँ पर नायब होते हुए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की कौम बनो इसराइल जो है शिर्क में मुबतला हो गए, शैतान आया उनके पास और उनको बहकाने लगा। असल में कैसा है ना, बनी इसराइल ना ये एक ज़माने से फिरौन के जुल्म और सितम के शिकार थे, एक बहुत बड़े शिर्क में मुबतला थे, तो जैसे शिर्क इनकी रगों में बस गया था। अब जहाँ कहीं वो मौका पाते तो शिर्क में पड़ जाते थे, फ़ौरन शिर्क में पड़ जाते थे। लिहाजा सामरी ने जो बनी इसराइल का एक शख्स था उसने जो है एक बछड़ा बनाया, शैतान ने उसको वरगलाया बहकाया और उसने एक बछड़ा बनाया, तमाम जो है बनो इसराइल के जेवरात लिए औरतों के और उसका बछड़ा बनाने के बाद उसने क्या किया, हज़रत जिब्राइल अलैहिस्सलाम के घोड़े की जहाँ पर टाप होती थी वहाँ से मिट्टी लिया और मिट्टी लेकर के उस बछड़े में डाल दिया। और बाज़ लोगों ने कहा कि नहीं, हवा जब उस बछड़े के अंदर से जाती थी तो वो आवाज़ करता था, वो आवाज़ निकालता था। लिहाजा इन लोगों ने कहा और सामरी ने सब बनो इसराइल को कहा कि देखो ये वही बछड़ा, ये वही माबूद है जिसने हमें जो है फिरौन से नजात दिलाई है। लिहाजा तमाम की तमाम कौम उस बछड़े की इबादत करने लगी, सब के सब उस बछड़े को पूजने लगे, उस बछड़े की इबादत करने लगे। जब 40 रातें गुजर गई हज़रत मूसा की कोहे तूर पर और हज़रत मूसा को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वहीं बता दिया कि ये जो है इनकी कौम जो है बछड़े की इबादत में लग गई है, तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम वहाँ से आए और अपने भाई हज़रत हारून अलैहिस्सलाम पर जबर किया, उनके सर के बालों को पकड़ लिया, उनकी दाढ़ी पकड़ करके खींचने लगे और कहने लगे कि कैसे तुमने मेरी कौम को जो है बछड़े की इबादत करने दी, तुम्हारे रहते हुए इन लोग ये लोग कैसे शिर्क में मुबतला हो गए। हज़रत हारून अलैहिस्सलाम ने अपना उज़्र बयान किया कि नहीं मूसा, मुझे ये लोग कत्ल करने के करीब थे लिहाजा मैं इन्हें नहीं रोक पाया। उसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उन तमाम लोगों की रहनुमाई की। अब इसके बाद और आगे क्या हुआ वो आगे की आयतों में अल्लाह रब्बुल आलमीन जिक्र करेगा। उसके बाद अल्लाह रब हज़रत मूसा ने अपनी तरफ से और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की तरफ से अल्लाह रब्बुल आलमीन से मग़फ़िरत चाहिए। अल्लाह से कहा قال رب اغفر لي ولي اخي, ऐ अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे और मेरे भाई हारून को माफ़ फरमा, व अदखिलना फ़ी रहमतिक, और हमें अपनी रहमत में दाखिल कर ले, व अंत अरहमुर रहीमीन, तू तमाम रहम करने वालों से बढ़ करके रहम करने वाला है। इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के उस वाक़े की तरफ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इशारा किया आयत नंबर 155 में कि जब ये वाक़या हो गया बछड़े की इबादत का, तो अब आया इसकी माफ़ी मांगने का मरहला। जब इन लोगों को अफसोस हुआ, एहसास हुआ, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि उनकी कौम के 70 आदमियों को कोहे तूर पर ले जाए। इसमें कई अक़वाल है कि ये लोग कोहे तूर पर किस वजह से गए थे। बाज़ उलमा ने कहा कि ये जो बछड़े की इबादत किए थे ना, इसकी माफ़ी के लिए ये लोग कोहे तूर पर गए,
अल्लाह रब्बुल कोहे तूर पर पहुंचने के बाद अल्लाह से माफ़ी मांगी और उसके बाद हज़रत मूसा से मुतालबा करने लगे कि हम अपने रब को देखना चाहते हैं, हम अल्लाह को देखना चाहते हैं। बाज़ लोगों ने कहा कि नहीं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो तौरात की तख्तियाँ लेकर के आए थे ना, तो उन्होंने अपनी कौम के सामने पेश किया। तो जब कौम के सामने पेश किया तो इन 70 लोगों ने कहा कि हम कैसे मान लें कि यह हमारे रब का कलाम है, तो हम चलो हम ख़ुद अपने रब से बात करेंगे। लिहाजा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम इन 70 लोगों को कोहे तूर पर ले गए। वहाँ पर इन लोगों ने हज़रत मूसा और अल्लाह रब्बुल आलमीन के कलाम को सुना, आपस में बातों को सुना, और फिर उसके बाद इन्होंने एक नया मुतालबा वहाँ पर कर दिया कि हमें जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन को देखना है। लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जलजले के ज़रिए से इन लोगों को हलाक कर दिया। और इसी तरह एक कॉल ये भी है कि इन लोगों को बस अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा था कि चुन करके वहाँ ले जाएँ, तो ये लोग गए वहाँ पर, इन लोगों ने वहाँ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन को देखने का मुतालबा किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तमाम के तमाम लोगों को जलजले के ज़रिए से हलाक कर दिया। जब ये लोग हलाक कर दिए गए तब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन से कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन, अगर तू इन लोगों को कत्ल करना चाहता था तो तू पहले ही मुझे और इनको कत्ल कर देता था। अब जब ये मेरे साथ आए हैं, कोहे तूर पर आए हैं, हमारे अलावा कोई यहाँ पर मौजूद नहीं है, अब तू इन लोगों को हलाक कर देगा तो मेरा क्या होगा। लिहाजा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की गुजारिश पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन 70 लोगों को, जिनको अल्लाह ताला ने जलजले के ज़रिए से, और सूरह आराफ में गुजरा है कि सैहा चीख के ज़रिए से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन लोगों को हलाक किया था, तो इन लोगों को अल्लाह ताला ने दोबारा ज़िंदा कर दिया। बाज़ उलमा ने लिखा है कि इनको दोनों तरह से हलाक किया गया था, एक तो ऊपर से चीख थी, नीचे से जलजला था, लिहाजा ये 70 के 70 लोग मर गए थे, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत मूसा के कहने पर इन लोगों को दोबारा ज़िंदा कर दिया। इसके बाद आयत नंबर 156 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह बताया कि अल्लाह की रहमत कितनी गालिब है, तमाम लोगों पर गालिब है अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत, हाँ अपने ऊपर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने। इसके बाद आयत नंबर 156 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने यह बयान किया कि अल्लाह ताला ने अपनी रहमत को अपने ऊपर गालिब कर लिया है। अल्लाह ताला ने फरमाया वक्तुब लना फी हाज़िही दुनिया हसना व फिल आखिरति इन्ना हुदना इलैक قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء। अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत हर चीज़ को शामिल है, हर चीज़ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत है। فسأكتبها للذين يتقون, तो मैं इसको उन लोगों के लिए लिख दूंगा जो अल्लाह रब्बुल आलमीन से डरते हैं। ويؤتون الزكاة, ज़कात अदा करते हैं। والذين هم بآياتنا يؤمنون, और जो हमारी आयतों पर ईमान रखते हैं। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत देखिए, अल्लाह ताला ने कहा मेरी रहमत तमाम लोगों को मुहित है, यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन इतना रहीम है कि उसकी ये एक रहमत ही की वजह से आज इतने काफिरीन, इतने मुशरिकीन जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा को पूजते हैं, उनकी इबादत करते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको सारी चीज़ें अता कर रहा है। ये अल्लाह की रहमत का एक हिस्सा है। वो हदीस याद कीजिए जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा, वो सही मुस्लिम की हदीस है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला के पास रहमत के 100 हिस्से हैं। कितने हिस्से हैं रहमत के? 100। उसमें से एक हिस्सा सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दुनिया में दिया है, जिसकी वजह से हम देखते हैं कि हम आपस में कितनी मोहब्बत करते हैं, माँ बाप अपनी औलाद से कितनी मोहब्बत करते हैं। हत्ता कि एक वहशी जानवर जो कत्ल करके खाता है, जो शिकार करके खाता है, वो अपनी औलाद से इतनी मोहब्बत करता है। तो हाँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन की रहमत का एक हिस्सा जो अल्लाह ताला ने इस दुनिया में दिया है, तो लोगों में इतनी मोहब्बत है। तो सोचिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने पास 99 रहमत रखा है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन कितनी मोहब्बत करता होगा अपने बंदों से। इसके बाद आयत नंबर 160 से 162 के दरमियान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनी इसराइल के उन 12 कबीलों का जिक्र किया है और उनके वाक़े को बयान किया। अल्लाह ताला ने कहा वक़त्तअना हुम 12 असबातन उमामा, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन लोगों को 12 कबीलों, 12 ख़ानदानों में तकसीम कर दिया था, लिहाजा हर एक के लिए अलग अलग जमात मुकर्रर कर दी थी। फिर इन लोगों ने हज़रत मूसा से पानी मांगा तो अल्लाह ताला ने कहा अनिद्रिब बिअसा कल हजर फम बचसत मिन हुस्नता अशरत आईना, कि पत्थर पर लाठी मारो उससे 12 चश्मे फूट पड़े। अल्लाह अकबर, देखिए कैसे कैसे मौजज़ात, कैसी कैसी नेमतें अल्लाह ताला ने बनो इसराइल को दी थी। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा को हुक्म दिया कि लाठी पत्थर पर मारो, जब लाठी पत्थर पर मारे तो उससे 12 चश्मे निकल गए। फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन कहता है कि कद अलिम कुल उनासि मशरबहुम, हर एक ने उसके पीने की जगह को पहचान लिया, यानी 12 कबीले तो 12 चश्मे, और वो लोग जो है अपने चश्मों से पीने लगे। उसके बाद एक और एहसान अल्लाह ताला ने किया वदल्लना अलैहिमुल गमामा व अनजलना अलैहिमुल मन्ना वसलवा। अल्लाह अकबर, इस आयत में फिर दो अल्लाह ताला ने इनाम गिनाए, कहा कि अल्लाह ताला ने उनके ऊपर बदली ला दी जो उनके ऊपर साया करती थी, और इसी तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके लिए मन्ना वसलवा उतारा।
उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा वमा ज़लमूना वलाकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून, कि उन्होंने अल्लाह ताला का कोई नुकसान नहीं किया बल्कि उन्होंने खुद अपने आप का नुकसान किया। इतनी सारी नेमतें, इतनी सारी जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन की नवाजिशें मिलने के बावजूद उन लोगों ने अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी की और अपने आप को हलाक व बर्बाद कर दिया। यानी इस आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनके तीन जो है मौजज़ा, तीन जो है उनके लिए तीन नेमतों का जिक्र किया। एक बारह चश्मे जो अल्लाह ताला ने उनके लिए फोड़ा था पानी पीने के लिए, जब पानी मैसर नहीं था, पानी नहीं मिल रहा था पीने के लिए, तो अल्लाह ताला ने 12 चश्मे जारी कर दिए। जब धूप थी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बादलों से साया किया, खाने के लिए कुछ नहीं था, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मन्ना व सलवा उतार दिया। सोचो इतनी नेमतें अगर किसी को मिल जाए उसके बावजूद वो कौम नाफरमान निकले तो कितनी बदबख्त कौम वो होगी। इसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नंबर 63 से 66 के बीच में एक और बहुत ही दिलचस्प और बहुत ही नसीहत आमोज़ वाक़या बनी इसराइल का अल्लाह ताला ने बयान किया। वो क्या, आप खुद हंसेंगे सुन करके और अफसोस होगा इन लोगों की अक्लों पर। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा वसअलहुम अनिल क़रियति अल्लती कानत हादिरत अल-बहर इज़ यअदूना फिस-सब्त इस्तातीहिम हीतानुहुम यौमा सब्तिहिम शुर्रअन व यौमा ला यज़बितून ला तातीहिम कज़ालिका नबलूहुम बिमा कानू यफ़सुकून। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि याद करो उस वाक़े को कि वो लोग जो एक जो है किनारे, नदी के किनारे के करीब वो लोग रहते थे, दरिया के किनारे के करीब वो रहते थे, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बनी इसराइल के लिए सनीचर के दिन, सनीचर हफ्ते के दिन अल्लाह ताला ने इन लोगों पर, यानी सैटरडे के दिन मच्छी मारना इन लोगों के लिए हराम था। ये लोग मच्छी का शिकार नहीं कर सकते थे, हाँ मच्छी को नहीं पकड़ सकते थे सैटरडे के दिन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आजमाइश के तौर पर इनको मना किया था, हराम करार दिया था। अब अल्लाह ने इस आजमाइश में एक और आजमाइश उन पर डाली थी, वो क्या किया था अल्लाह ताला ने कि सनीचर के दिन जिस दिन शिकार हराम है उसी दिन मछलियाँ ज़्यादा आती थी और ऊपर ऐसा तैरती थी पानी के, तो ये लोग जो है बहुत वो होते थे कि हमें क्यों जो है इस दिन मना किया गया। और अल्लाह रब्बुल आलमीन आजमाइश के तौर पर दूसरे दिनों के मुकाबले में सैटरडे ही को बहुत ज़्यादा मछलियाँ आती थी, बहुत ज़्यादा, इतनी के समंदर दरिया के ऊपर तैरती थी मछलियाँ। लिहाजा इन लोगों ने सोचा और उसके बाद एक हीला निकाला। ये लोग क्या करने लगे, गड्ढे खोदने लगे उस दरिया में, जगह जगह गड्ढे इन लोगों ने खोद दिए ताकि जब मच्छी आए सनीचर के दिन तो वो गड्ढों में जमा हो जाए, फिर जो है ये लोग इसके अलावा सैटरडे के दिन के अलावा यानी संडे मंडे ये लोग जो है उस मछलियों का शिकार करेंगे। जब इन लोगों ने इस तरह का हीला इख्तियार किया, जबकि अल्लाह ताला ने हराम करार दिया था, मना किया था, उसके बावजूद इन लोगों ने हीला किया, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन इन लोगों से नाराज़ हुआ और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा फलम्मा अतौ अम्मा नुहु अन्हु कुलना लहुम कूनु क़िरदतन खासिईन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि जब इन लोगों ने अल्लाह की बात नहीं मानी, अल्लाह की बातों का इनकार किया और हद से निकल गए, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कह दिया कि तुम लोग ज़लील हो जाओ, बंदर बन जाओ। लिहाजा इन लोगों को बंदर बना दिया गया, बनी इसराइल को ये अजाब के तौर पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनको बंदरों में तब्दील कर दिया। लिहाजा अजीज भाइयों दोस्तों, इस वाकये से मुझे और आपको एक बहुत बड़ी नसीहत मिलती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी अल्लाह रब्बुल आलमीन के अजाब की शक्ल में हमें आ पकड़ती है। हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन की नाफरमानी से बचना चाहिए, हमेशा कोशिश करें कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की फरमाबरदारी करते रहें यहां तक कि मौत आ जाए। हाँ, इसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नंबर 172 से 174 के बीच में अहदे अलस्त का जिक्र किया है। यानी जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमारी रूहों को हज़रत आदम की पीठ से जो है निकाला और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जब जमा किया तमाम रूहों को तो उनसे एक अहद लिया था। वो क्या है, देखिए अल्लाह ताला ने कहा वइज अखद रब्बुका मिन बनी आदम मिन ज़ुर्रियतिहिम ज़ुर्रियतहुम व अशहदहुम अला अनफुसिहिम अलस्तु बिरब्बिकुम, कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तमाम लोगों को जमा किया, बनो आदम की औलाद को, आदम की औलाद को जमा किया, बनो आदम को जब जमा किया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, तो उनसे पूछा अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, उसमें मैं भी था, आप भी थे, आप सब वहां पर थे, मैं भी था, हम तमाम लोग थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझसे आपसे पूछा था अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूं, क्या जवाब दिया था आपने, याद है आपको, याद नहीं है ना, तो अल्लाह ताला याद दिला रहा है। अल्लाह ताला ने कहा, हमने कहा कालू बला, क्यों नहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन तू ही हमारा रब है, हाँ शहीद ना, हम गवाह है इस पर, अंतकूलू मयोमल क़ियामती इन्ना कुन्ना अन हादा गाफिलीन। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि ये सारी चीज़ें इसलिए है ना कि कल क़यामत के दिन तुम ये ना कहो कि भाई हमें ख़बर नहीं थी, हमें तो पता ही नहीं था कि हमने अल्लाह ताला तुझसे वादा किया था। लिहाजा अल्लाह ताला ने दुनिया में ही बता दिया, कहा कि देखो तुमने मुझसे वादा लिया है उसको पूरा करो, मेरे अलावा किसी को मत पुकारो, मुझे ही रब मानो, मुझे से मुश्किलें दूर करने के लिए कहो, मुझे से औलाद देने के लिए कहो, सारी चीज़ें मुझे से मांगो। इस बात का अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुझे और आपको हुक्म दिया है।
उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नंबर 175 से 178 के बीच में एक कुत्ते वाले शख्स की मिसाल दी है, एक कुत्ते वाले शख्स की यानी कुत्ते जैसे शख्स की मिसाल दी है कि एक शख्स जिसके अंदर ऐसी सिफात हो तो वो कुत्ते के मुशाबे है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा वलौ शिअना लरफअनाहु बिहा वलकिन्नहु अखलद इलल अर्दि वत्तबअ हवाहु फमसलुहु कमसलिल कल्ब इन तहमिल अलैहि यलहस औ तत्रुकुहु यलहस। अल्लाह रब्बुल आलमीन कहते हैं कि अगर हम चाहते तो इसको इन आयतों की बदौलत बुलंद कर देते, इसको इन आयतों की बदौलत अल्लाह रब्बुल आलमीन की आयतों की बदौलत बुलंद कर देते, लेकिन वो तो दुनिया की तरफ माइल रहा और अपनी नफसानी ख्वाहिशात की पैरवी करने लगा। इसकी हालत उस कुत्ते सी हो गई कि जब वो जो है अगर उस पर हमला करे तब भी वो हाँपे और जब उसको छोड़ दे तब भी वो हाँपे। देखिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक ऐसे शख्स की मिसाल ना जो सिर्फ दुनिया दुनिया करता है, दुनिया ही में लगा रहता है, सिर्फ दुनिया मांगता है, तो ऐसे शख्स के ताल्लुक से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि जिस तरह से एक कुत्ता चाहे वो भूखा हो, चाहे उसका पेट भरा हुआ हो, चाहे वो डर रहा हो, चाहे वो न डर रहा हो, चाहे वो जिस किसी भी हालत में हो, उसकी ज़बान बाहर होती है और वह हाँपता रहता है। आपने देखा होगा उसकी ज़बान बाहर लटक रही होती है और वो हाँपता रहता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा वो लोग जो दुनिया मिलने के बावजूद भी दुनिया के पीछे लगे रहते हैं ना, तो गोया उनकी हालत भी इस कुत्ते जैसी है कि जब भी वो दुनिया को देखते हैं उनकी ज़बान बाहर निकली होती है और वो हाँपते रहते हैं। अल्लाह अकबर, कितनी बुरी मिसाल अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसे लोगों की दी है जो दुनिया के माल व मता को देख करके अपनी राल टपकाते हैं और जो है कुत्ते के ऐसा हाँपना शुरू कर देते हैं। अल्लाह ताला ने खुद ऐसी मिसाल दी है। इसके बाद आयत नंबर 188 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ऐसे लोगों का जिक्र किया कि जो जानवरों से भी बदतर है, जो जानवरों से भी बुरे हैं। कौन लोग हैं वो? देखिए अल्लाह ताला कहता है वलकद ज़रअना लिजहन्नमा कसीरन मिनल जिन्न वल इंस, और हमने बहुत से ऐसे जिन और इंसान पैदा किए दोज़ख के लिए, और कहा लहुम कुलूबुन ला यफ़क़हून बिहा। किन लोगों को दोज़ख के लिए पैदा किया अल्लाह ताला ने? लहुम कुलूबुन, उनके लिए उनके पास दिल तो है, ला यफ़क़हून बिहा, उससे लेकिन वो समझते नहीं है, दिल तो है लेकिन समझते नहीं है। वलहुम आयुनुन ला युबसिरून बिहा, उनको आंखें तो अल्लाह ने दी है मगर वो देखते नहीं हैं। वलहुम आदानुन ला यस्माउन बिहा, अल्लाह ने उनको कान तो दिए हैं लेकिन वो सुनते नहीं हैं। उलाइका कल अनआमी बल हुम अज़ल, ये लोग जानवर है उससे भी बदतर है। यहाँ पर मुराद वो लोग नहीं जो बहरे हैं जिनको सुनना ही नहीं आता है, वो मुराद नहीं है जो अंधे हैं नाबीना हैं जिनको दिखता ही नहीं है, नहीं, बल्कि इससे मुराद वो लोग हैं जो किताबुल्लाह को सुनते हैं, किताबुल्लाह की आयतों को सुनते हैं, अल्लाह के फरामीन को सुनते हैं, उसके बावजूद इनकार करते हैं, उसके बावजूद उससे दूर रहते हैं, उसके बावजूद अपनी आँखों को बंद कर लेते हैं, गोया अपने कानों को बंद कर लेते हैं, गोया उनके दिल उनको समझने की ताकत नहीं रखते, ऐसे लोग मुराद है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा ये तो जानवर उससे भी बदतर है, जानवर से भी बदतर है। उलाइका हुमुल गाफिलून, अल्लाह ताला ने कहा यही लोग गाफिल है। अब इसके बाद आयत नंबर 180 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने अस्मा में इल्हाद से मना किया है। अल्लाह ताला ने कहा वलिल्लाहिल अस्माउल हुस्ना फदउहु बिहा, अल्लाह रब्बुल आलमीन के अच्छे नाम हैं और उसको उन्हीं नामों से पुकारो। वज़रुल्लदीना युल्हिदूना फी अस्माई, और वो लोग जो अल्लाह रब्बुल आलमीन के नामों में इल्हाद करते हैं, यसयुज़ौना मा कानू यअमलून, तो अनकरीब वो जो है ज़रूर उसका बदला दिए जाएंगे, जो काम वो कर रहे हैं उसकी वजह से उसका बदला उनको ज़रूर दिया जाएगा। देखिए अल्लाह के नामों में इल्हाद का क्या मतलब है, अल्लाह के नामों में इल्हाद करना इसका क्या मतलब है? देखिए अल्लाह ताला ने, अहले सुन्नत वल जमात का ये अकीदा है ना कि अल्लाह ताला ने जिन नामों को अपने लिए ख़ास किया है हम अल्लाह रब्बुल आलमीन को उन्हीं नामों से मुत्तसिफ़ करते हैं। जो नाम अल्लाह ताला ने अपने लिए नहीं रखे हैं हम अल्लाह को उन नामों से नहीं पुकारते, हम अल्लाह रब्बुल आलमीन के उन्हीं नामों से अल्लाह को पुकारते हैं जिन नामों को अल्लाह ताला ने खुद अपने लिए रखा हो या मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के नामों में से बताया हो। इसी तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन के नामों में कमी कर देना यानी एक ही मखसूस नाम से पुकारना और बाकी सारे नामों से पुकारने को नापसंद करना, ये भी अल्लाह के नामों में इल्हाद है। इसी तरह से जब हमने अकीदे का कोर्स किया था अभी कुछ महीनों पहले, मैंने आपको किताबुत तौहीद
और अकीदा तहविया मैंने पढ़ाया था, तो उसमें हमने अस्मा व सिफ़ात के बाब में हमने ये बात की थी कि अल्लाह ताला के नामों को में इल्हाद का मतलब ये भी है कि अल्लाह के नामों की तालील ना की जाए, हाँ उसकी तातील ना की जाए, उसको जो है उसके असल मायने से फेरा ना जाए और इसी तरह से जो है उसको तशबीह ना दी जाए। ये सारी चीज़ों से हमने मना किया था और हमने कहा था कि ये मुअत्तला, मुतज़िला, इसी तरह मुशब्बिहा वगैरह ये सारे काम करते हैं, लिहाजा ऐसे लोगों की राह से हमें बचना है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जिन नामों को अपने लिए खास रखा है उन्हीं नामों से पुकारें। इसीलिए हम कहते हैं कि भाई अल्लाह के लिए खुदा का लफ्ज़ भी इस्तेमाल मत करो, क्योंकि अल्लाह ताला ने नहीं इस्तेमाल किया है। हाँ, हमारे बहुत सारे उलमा ने जो है माजी में इसको बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया है, लेकिन इससे परहेज़ करना चाहिए। ऐसे नामों से जो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ख़ुद अपने लिए नहीं रखे हैं, उन नामों से बच करके जिन जो नाम किताब व सुन्नत से साबित हैं उन्हीं नामों को इस्तेमाल करना चाहिए। इसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नंबर 188 के में जो है ये बताया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के अलावा कोई नहीं है जो आलिमुल गैब हो, जो किसी की मुसीबत या परेशानी को दूर करने वाला हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कुल ला अमलिकु लिनफ्सी नफ़अन वला ज़र्रन इल्ला माशाअल्लाह। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि आप कह दीजिए कि मैं खुद अपनी ज़ात के लिए कोई नफ़ा व नुकसान का मालिक नहीं हूँ। अल्लाह अकबर। वो लोग जो ये कहते हैं कि भाई हमें हमारे इमाम बचा लेंगे, फलां का दामन पकड़ के जन्नत में दाखिल हो जाएंगे, फलां का ये पकड़ के जन्नत में दाखिल हो जाएंगे, वो पकड़ के दाखिल हो जाएंगे, तो ऐसे लोग समझ लें कि अल्लाह के नबी ये कह रहे हैं قُلْ لَا أَمْلِكُ لِنَفْسِي نَفْعًا وَلَا ضَرًّا إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ، कि मैं किसी भी नफ़ा व नुकसान का मालिक खुद अपने लिए नहीं इख्तियार रखता हूँ। وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ، अल्लाह के नबी कहते हैं कि अगर मुझे इल्म गैब होता तो मैं बहुत सारे खैर अपने लिए जमा कर देता। देखिए ये लोग जो बिदाती है जो ये कहते हैं कि अल्लाह के नबी को इल्म गैब है, खुद अल्लाह रब्बुल आलमीन अल्लाह के नबी की ज़बानी ये कहलवा रहा है وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ، इससे तो समझो कि अगर मेरे पास गैब का इल्म होता तो मैं बहुत सारे खजाने जमा कर लेता, बहुत सारे खैर जमा कर लेता। हाँ, और वमा मस्सनी सू, और मुझे कोई परेशानी नहीं होती, कोई भी जो है सू, कोई भी बुरी चीज़ मुझे आकर के नहीं लगती, और जो है मैं बुराई से, मैं नुकसान से दूर रहता। आगे फरमाया इन अना इल्ला नज़ीरुन व बशीरुन लिक़ौमी युमिनून, कि मैं सिर्फ डराने वाला हूँ, खुशखबरी देने वाला बना करके भेजा गया हूँ। हाँ, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने खुद, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद अपने से नफ़ी कर दी है, इल्म गैब की भी नफ़ी कर दी है, और ये बता दिया कि कोई खैर का, कोई जो है नफ़ा का नुकसान का मैं मालिक नहीं हूँ। कौन मालिक है? सिर्फ़ और सिर्फ रब्बुल आलमीन मालिक है। इसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नंबर 199 में माफ़ करने की तालीम दी है। अल्लाह ताला ने कहा खुद अल-अफ्व व अमुर बिल उर्फ व अरिद अनिल जाहिलीन, आप दरगुजर को यानी दरगुजर करने को इख्तियार कीजिए, नेक काम की तालीम दें और जाहिलों से किनारा कश हो जाएँ, जाहिलों को जो है जाहिलों से अलग हो जाएँ। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस आयत में माफ़ी का हुक्म दिया है कि आपके साथ कोई कितना भी बुरा करे, कितनी ही तकलीफ़ दे, कितना ही परेशान करें, आप उसको माफ़ करने की आदत डालिए, आप उसको दरगुजर करने की आदत डालिए। ये एक अच्छी आदत है, ये एक मुसलमान की आदत है, और मुझे और आपके अंदर ये आदत, मेरे और आपके अंदर ये आदत होनी चाहिए। ये इस सूरह की आखिरी आयत है, ये सूरतुल आराफ के आखिरी हिस्सों में से है, यानी 206 तकरीबन शायद इसमें आयत है, तो ये आयत नंबर 199 है जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा खुद अल-अफ्वा व अमुरु बिल उर्फ व अरिद अनिल जाहिलीन, के माफ़ करने की आदत डालिए, उनको दरगुजर कीजिए, और इसी तरह नेक काम की तालीम दीजिए और जाहिलों से किनारा कश हो जाइए। यहाँ पर हमारा अल्हम्दुलिल्लाह सूरतुल आराफ का इख्तिताम होता है, नौवा पारा हमारा चल रहा है, सूरह आराफ ख़त्म हो चुका है, और अभी यहाँ से इंशाअल्लाह सूरतुल अनफाल की इब्तिदा होगी। अब यहाँ से सूरह अनफाल की इब्तिदा होती है। सूरह अनफाल ये मदनी सूरत है, इसमें 75 आयात है, 75 आयात है इस सूरत में, और इस सूरत में भी, इस सूरत की खसूसियत ये है ना कि इसमें शरई अहकामात बयान किए गए हैं, ख़ास तौर से जिहाद फ़ी सबीलिल्लाह इसमें बहुत ज़्यादा नुमाया है, उसके ताल्लुक से बहुत सारी बातें इसमें की गई है, और जो है ये सूरत गज़वे बदर के बाद नाजिल हुई, जो इस्लामी गज़वात में बुनियाद की हैसियत रखती है, जो गज़वा गज़वे बदर। अनफाल ये नफल की जमा है, जिसका माना माल और असबाब होते हैं, जिसका माना ज़्यादती होती है, चूँकि ये मुसलमानों का माल नहीं होता था, जंग में मिला हुआ माल गनीमत को भी नफल कहते हैं। हाँ, यानी वो माल जो दुश्मन से लड़ने के बाद उसका हासिल हो जाता है, चूंकि वो मुसलमानों का नहीं होता है, वो ज़्यादा होता है, लिहाजा इसको इसीलिए जो है नफल कहा जाता है, अनफाल उसकी जमा आती है।
पहले ज़माने में ये मामला नहीं था, पहले ज़माने में ये होता था ना, यानी इस उम्मत से पहले, कि जंग में जो भी माल आता था ना तो वो लोग सब एक जगह जमा कर देते, यानी माल गनीमत को एक जगह उसका ढेर लगा देते थे, आसमान से एक आग आती थी और उस माल को जो है जला करके भस्म कर देती थी। लेकिन ये सिर्फ इस उम्मत के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसको हलाल किया है और इसको माल गनीमत की शक्ल दे करके इसको लोगों में बंटवाया है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, यसअलूनका अनिल अनफाल कुलिल अनफालु लिल्लाहि वर्रसूल, ये लोग आपसे माल गनीमत के ताल्लुक से पूछते हैं, अनफाल के ताल्लुक से पूछते हैं, आप कह दीजिए कि माल गनीमत अल्लाह और उसके रसूल का है, अल्लाह और उसके रसूल का है। आगे आयत नंबर 2 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मोमिनीन की एक सिफत बयान की। अल्लाह ताला ने कहा, इन्नमल मुमिनून अल्लदीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत क़ुलूबुहुम व इज़ा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमानन व अला रब्बिहिम यतवक्कलून, कि मोमिनीन ईमान वाले तो बस ऐसे होते हैं कि जब उनके सामने अल्लाह रब्बुल आलमीन की आयतों को तिलावत की जाती है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का जिक्र किया जाता है, वजिलत क़ुलूबुहुम उनके दिल डरते हैं, उनके दिल डरते हैं, वइदा तुलियत अलैहिम आयातुहु ज़ादतहुम ईमानन, और जब अल्लाह रब्बुल आलमीन की आयतें तिलावत की जाती हैं तो उनके ईमान में इजाफा होता है, वअला रब्बिहिम यतवक्कलून, और वो अपने रब ही पर भरोसा करते हैं। इस आयत से उलमा ने, ख़ुद इमाम बुखारी रहिमहुल्लाह ने अपनी सही में बाब बांधा है, अल ईमानु यज़ीदु व यनक़ुस, कि इंसान के ईमान बढ़ता भी है और घटता भी है, हमारे ईमान में कभी कमी होती है, कभी ज़्यादती होती है, कभी ईमान जोश में होता है, कभी ईमान ठंडा होता है, लिहाजा ये ईमान की कैफियत है। बाज़ हमारे यहाँ अहनाफ जो है वो कहते हैं ईमान जामिद है, वो कभी घटता बढ़ता नहीं है, लेकिन हकीकत देखा जाए, किताब व सुन्नत के दलाइल देखे जाए, ख़ुद अपना मुहासबा किया जाए तो इंसान को पता चलेगा कि कभी कभी, जैसे रमज़ान का महीना अभी चल रहा है ना, तो अभी सबके ईमान जोश में है, मस्जिदें भरी हुई हैं, गचागच लोग हैं, हाँ जगह नहीं मिलती है नमाज़ पढ़ने के लिए, लेकिन जैसे ही रमज़ान चला जाएगा तो ईमान कम हो जाएगा, ईमान का लेवल डाउन हो जाएगा, लिहाजा मस्जिदें खाली हो जाएगी, मस्जिदें खाली हो जाएंगी, तो इससे पता चलता है कि ईमान में ज़्यादती भी होती है, ईमान में कमी भी होती है, और यही अहले सुन्ना वल जमात का अकीदा है। इसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसी आयत में आगे कहा, अल्लदीना युकीमुना सलाह, वो लोग नमाज़ कायम करते हैं, वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, और जो कुछ भी रिस्क अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें दे रखा है उसमें से खर्च करते हैं, उलाइका हुमुल मुमिनून हक्का, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि सच्चे ईमान वाले यही लोग हैं, यही लोग सच्चे ईमान वाले हैं, लहुम दरजातुन इंद रब्बिहिम व मगफिरतुन व रिज़्कुन करीम, उनके रब के पास उनके लिए दरजात है और उनकी मगफिरत है और इज्जत की रोज़ी है उनके लिए। लिहाजा ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मोमिनीन के ताल्लुक से कुछ बातें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नंबर 2 के बाद जिक्र की है। अब इसके बाद आयत नंबर 9 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ग़ज़वा बद्र का पस मंज़र और मैदान बद्र के ताल्लुक से कुछ बातें जिक्र की है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया, इस्तस्तगीथून रब्बकुम फस्तजाब लकुम अन्नी मुमिद्दुकुम बिअल्फिन मिनल मलाइकति मुर्दिफीन, के उस वक्त को याद करो जब तुमने अपने रब से फरियाद, यानी तुम जब अपने रब से फरियाद कर रहे थे, फिर अल्लाह ने तुम्हारी सुन ली और 1000 फरिश्तों के ज़रिए से तुम्हारी मदद की, 1000 फरिश्तों के ज़रिए से तुम्हारी मदद की। ये वाक़या जंगे बद्र का है। जंगे बद्र में मुसलमानों की तादाद कितनी थी? 313, बाद मुख्तलिफ रिवायत है 317, बहुत से बहुत, तो ये मुसलमानों की तादाद थी, लेकिन दुश्मनों की तादाद कितनी थी? इनके मुकाबले के 3, यानी इनका 3 गुना दुश्मन थे, तकरीबन 1000 के करीब मुसलमान के 3 गुना दुश्मन है सामने, सोचिए क्या हालत होगी। ऐसी सूरत में मुसलमानों के पास, अच्छा इतना ही नहीं, मुसलमानों के पास मुकम्मल सामान भी नहीं है जंगी, बेसरो सामानी के आलम में, जबकि कुफ्फार के पास मुकम्मल सामान, मुकम्मल नज़्म व ज़ब्त, सारी चीज़ें उनके पास है, और मुसलमानों के पास ना तो जो है सही से मुकम्मल फ़ौज है, ना ही सरो सामानी है, बल्कि सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल आलमीन पर भरोसा है। यही वो बात रही, यही वो मौका रहा कि जब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुसलमानों की लड़ाई के दरमियान में फ़रिश्तों के ज़रिए से उनकी मदद की, आसमान से फ़रिश्ते उतरे, फ़रिश्तों ने काफिरों को कत्ल किया। सहाबा इकराम कहते हैं, बाज़ सहाबा इकराम, कि हमें तो पता ही नहीं चलता कि कहाँ से किस शख्स को कत्ल किया जा रहा है, लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस तरह से मोमिनीन की मदद की। खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रो रहे हैं
गिड़गिड़ा रहे हैं मैदान बद्र में। क्यों? देखिए एक बात मैं आपको यहाँ बता दूँ, जब बात आई है तो एक बात समझिए कि दुआ ना कितनी अहम है कि इंसान के पास सारे असबाब हो, सारे वसाइल हो, सारे ज़राए हो, उसके बावजूद भी इंसान को दुआ का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। सही बुखारी में जो ये बात मनकूल है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला से रो रो करके गुड़गिड़ा करके दुआ कर रहे थे, हालांकि अल्लाह के नबी को पता था कि जंग बद्र में फतह होने वाली है। एक दिन पहले खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था कि देखना फलां अबू जहल वहां पड़ा होगा, फलां वहां गिरा होगा, फहां फलां की वहां मौत होगी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा जगह बता दी कि कहां कौन मरेगा। उसके बावजूद जब जंग का मौका आ रहा है, अल्लाह रब्बुल आलमीन से रो रो करके गिड़गिड़ा करके माफ़ी मांग रहे हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन से जो है दुआ कर रहे हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन तो हमारी मदद फरमा, हाँ तो हमारी तूने जो वादा किया है उसको पूरा करके दिखा और जो है हमारी मदद फरमा, वरना अगर ये जमात हलाक हो गई तो उसके बाद तेरा नाम लेने वाला कोई बाकी नहीं रहेगा। लिहाजा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस दुआ पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मदद की और 1000 फरिश्तों के जरिए से जो है जंगे बदर में मुसलमानों की मदद की गई। इसके बाद आयत नंबर 19 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जंग से पीठ फेरने वालों के ताल्लुक से फरमाया, वमन युवल्लिहिम यौमइज़िन दुबुरहु इल्ला मुतहर्रिफन लिक़िताल औ मुतहय्यिज़न इला फ़िअतिन फ़क़द बाअ बिग़ज़बिन मिनल्लाह वमा'वाहु जहन्नम वबिसल मसीर। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि ऐसे मौके पर अगर ये पीठ फेर लेंगे, हाँ अगर दुश्मन से पैतराबाजी कर रहे हैं, चालबाजी कर रहे हैं, यानी पीछे हटते हुए दिखा रहे हैं मकसद है हमला करना, तो जायज़ है, तो जायज़ है अल्लाह ताला ने कहा, या पीछे पलटने का मकसद ये है कि अपने ग्रुप में जमा हो जाए वापस, ये आगे बढ़ गए हैं पीछे ग्रुप है लिहाजा चाहते हैं कि ग्रुप में चले जाए, तो अल्लाह ताला ने कहा कोई हर्ज नहीं, लेकिन अगर जंग मैदान जंग से पीठ खर फेर करके भागना मकसद है तो ऐसी सूरत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि वो अल्लाह के गज़ब के शिकार होंगे और अल्लाह रब्बुल आलमीन उनको दोज़ख में दाखिल करेगा, जहन्नम में दाखिल करेगा। यानी जंग से पीठ फेर करके भागना ये कबीरा गुनाहों में से है, ये अकबरुल कबाइर है, कबीरा गुनाहों में से है। और ख़ुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो सही बुखारी की हदीस है आपने फरमाया इज्तनिबू सबअल मुबिकात, सात हलाक करने वाली चीज़ों से बचो, उसमें आपने फरमाया अत्तवल्ली यौम अज़्ज़हफ, यानी मैदान जंग से पीठ फेर लेना, मैदान जंग से भाग जाना, ये भी जो है बड़े गुनाहों में से है। इसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नंबर 25 में बताया कि उस फितने से बचो कि जो सबको पकड़ने वाला है, यानी जब फितना आता है ना, तो जब आजमाइश आती है या अल्लाह रब्बुल आलमीन का अज़ाब आता है तो उसमें ये नहीं देखता कि कौन मोमिन है, कौन काफिर है, कौन गुनहगार है, कौन नेक है, नहीं, जब आएगा तो सबको अपनी लपेट में लेगा। अल्लाह ताला ने कहा वत्तकु फितनतल्ला तुसीबन्नल्लज़ीना ज़लमू मिनकुम खासा, कि तुम ऐसे वबाल से बचो जो खास उस शख्स को नहीं पकड़ता जो गुनहगार है, सिर्फ उसको नहीं पकड़ता जो गुनहगार है। वअलमू अन्नल्लाह शदीदुल इक़ाब, और जान लो कि अल्लाह रब्बुल आलमीन सख्त सज़ा देने वाला है। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन इस आयत में ये बता रहा है कि अगर एक जमात, एक गिरोह, एक इलाके, एक महल्ले में अगर कुछ लोग रहते हैं और उसमें कुछ लोग ऐसे हैं जो गुनहगार हैं, तो दूसरों की जिम्मेदारी है कि वो उसको उससे रोके। अगर वो नहीं रोकते हैं तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि जब अल्लाह का अज़ाब आएगा तो घ्यू के साथ घुन भी पीसा जाएगा, यानी जो गुनहगार हैं उनके साथ नेक लोग भी जाएंगे, ये नहीं देखा जाएगा कि भाई ये नेक है इनको माफ़ कर दिया जाए, नहीं, उस अज़ाब में सारे लोगों को पकड़ा जाएगा। लिहाजा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तंबीह की, डराया, कहा ऐसे अज़ाब से बचो जो सबको अपनी लपेट में लेने वाला है, किसी एक ख़ास को नहीं, जो गुनाह करने जो सिर्फ गुनाह करते हैं, लिहाजा गुनाह देखने के बाद उस पर खामोश ना रहें, गुनाहों पर इस्लाह करें। इसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नंबर 27 में अल्लाह और उसके रसूल की खियानत से मना किया है। अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तखूनुल्लाह वर्रसूल वतखूनू अमानातिकुम वअंतुम तअलमून, ऐ ईमान वालों तुम अल्लाह और उसके रसूल के हुकूक में खियानत ना करो, तुम उसके हुकूक में खियानत मत करो और अपनी काबिल हिफाजत चीज़ों में खियानत मत करो। यहाँ पर अल्लाह और उसके रसूल की खयानत का क्या मतलब है, तो देखिए मुफस्सिरीन ने यहाँ पर बयान किया है कि खयानत, अल्लाह और उसके रसूल की खयानत का मतलब ये है कि एक आदमी जो लोगों के सामने तो जाहिर करता है ईमान वाले होने का और नेक अमल अंजाम देता है, लेकिन अकेले में गुनाह करता है, तो ये भी खयानत है। इसी तरह से बाद उलेमा ने लिखा कि खयानत से मुराद ये है कि इंसान नाफरमानी के काम करे, अल्लाह और उसके रसूल की फरमा बरदारी छोड़ करके नाफरमानी को इख्तियार करें, यह भी अल्लाह और उसके रसूल की अमानत में खयानत है। लिहाजा इस तरह से खयानत से मना किया, फ़राइज़ को छोड़ देना, नवाही को अपना लेना, यह भी खयानत है अल्लाह और उसके रसूल की। और इसी तरह हमारी आम अमानतें जो हमारे आपस में एक दूसरे के पास रखी जाती हैं, अल्लाह ताला ने उसकी भी हिफाजत का हुक्म दिया है, उसमें भी खयानत करने से मना किया है।
इसके बाद आयत नंबर 30 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उस वाक़े को जिक्र किया कि दारुन नदवा में ये मक्का के जो मुशरिकीन थे जमा होकर के अल्लाह के नबी के कत्ल का प्लान कर रहे थे। ये हिजरत से पहले का वाक़या है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया वइज़ यमकुरु बिकल लदीन कफरू लियुथबितूका औ यक्तुलूका औ यखरिजूक वयमकुरूना वयमकुरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह ताला का उस वाक़े का को भी जिक्र कीजिए कि जब ये लोग काफिर लोग आपकी निस्बत ये सोच रहे थे कि आपको कैद कर लें, आपको कैद कर ले या आपको कत्ल कर दे या आपको शहर बदर कर दे, अपने शहर से निकाल दे, हाँ, और वो अपनी तदबीरें कर रहे थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन उनसे बेहतर तदबीर करने वाला है। और जब ये वाक़या ना असल में जब अंसार मदीना के अंसार मुसलमान हो गए, उन लोगों ने ईमान ला लिया, तो यहाँ के जो मुशरिकीन थे मक्का के उनके दिलों में खलबली मच गई। वो बेचैन हो गए कि मदीना में इतने लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया है और मदीना जो है इस्लाम जो है फैलता जा रहा है, लिहाजा ये लोग बेचैन हो गए। अब इन लोगों ने दारुन नदवा में ये लोग जमा हुए और ये लोग प्लानिंग करने लगे कि अल्लाह के नबी को अब कैसे रोके। तो हर तरह के लोगों ने अलग अलग मशवरे दिए। किसी ने कहा कि इनको कैद कर लेते, मोहम्मद को कैद कर लेते। उन लोगों ने कहा नहीं, ये तो छुड़ा ले जाएंगे, ये बनो हाशिम इनको छुड़ा ले जाएंगे इनके घर वाले। लिहाजा फिर आखिर में अबू जहल ने ये मशवरा दिया कि जो है हर कबीले का हर ख़ानदान का जो है एक शख्स आए, अपने हाथ में तलवार ले और मोहम्मद पर मिल करके सब एक साथ हमला करें। जब सब एक साथ हमला करेंगे ना तो ये लोग जो है सबके साथ मुकाबला नहीं कर पाएंगे, ये सबके साथ जो है कुरैश के सब खानदानों के साथ मुकाबला नहीं कर पाएंगे। लिहाजा सब लोग इस पर मुत्तफिक हो गए। किस बात पर? कि हर कबीले का एक एक शख्स लिया जाएगा और वो सब के सब अपने हाथों में तलवार लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नऊज़ु बिल्लाह हमला कर देंगे रात में। जिस रात इनका ये प्लान था ना, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हज़रत जिब्राइल के ज़रिए से अल्लाह के नबी को ये बात पहुँचा दी, ये ख़बर पहुँचा दी। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत का इरादा किया, अपने बिस्तर पर हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सुलाया। सोचिए अली की मोहब्बत, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कैसी मोहब्बत अल्लाह के नबी से उनके दिल में दी थी। पता है ये बिस्तर मौत है, ये वो बिस्तर है जिस पर सोने के बाद अगर आदमी को पता ना हो कौन साया हुआ है तो मैं कत्ल किया जा सकता हूं। उसके बावजूद हजरत अली अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बिस्तर पर सोए रहे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुश्मनों के सामने कुफार कुरैश जिन लोगों ने इरादा किया था ना कत्ल का, वो आकर के आपके घर के अतराफ जमा हो गए कत्ल करने के लिए। अल्लाह के नबी उनकी आंखों के सामने से जा रहे हैं, हाथ में मिट्टी है, सूरह यासीन पढ़ करके अल्लाह रब्बुल आलमीन उनके ऊपर मिट्टी गिराते हुए उनके सरों पर जा रहे हैं, गोया उनकी आंखों के सामने वो अंधे हो गए। अल्लाह के नबी उनकी आंखों के सामने से निकल गए लेकिन वो अल्लाह के नबी को नहीं देख पाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनकी आंखों को पकड़ लिया, वो अल्लाह के नबी को नहीं देख पाए। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु सल्लम जो है आपने वहां से मदीना की तरफ जो है हिजरत की। और ये पूरा इसके बाद इंशाल्लाह आगे मदीना हिजरत मदीना का भी वाकया आएगा। अब इसके बाद ही आगे जो है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने और कुछ बातें इसके साथ जिक्र की है, वो इंशाल्लाह हम लोग देखेंगे। उसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नंबर 33 में अज़ाब से महफूज रहने के दो तरीके बताए। अल्लाह ताला ने फरमाया वमा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम वअन्ता फीहिम, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन किसी कौम को अज़ाब नहीं देता जब तक कि उसमें नबी मौजूद होता है। यानी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा हम ऐसा नहीं करेंगे कि आपके होते हुए उनको अज़ाब दे दें, आपके होते हुए अज़ाब नहीं आएगा। और दूसरा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा वमा कान अल्लाहु मुअज़्ज़िबहुम वहुम यस्तग़फिरून, और अगर वो इस्तिग़फ़ार करते रहेंगे तब भी अल्लाह ताला उनको अज़ाब नहीं देगा। यानी उनके इस्तिग़फ़ार करने की वजह से भी अल्लाह ताला उनसे अज़ाब को टाले रखेगा। इसी तरह से नबी के रहते हुए अल्लाह रब्बुल आलमीन अज़ाब नहीं देगा। तो अभी तो नबी मौजूद है नहीं, तो एक सबब तो ख़त्म हो गया हमारे लिए कि नबी का मौजूद होना अज़ाब के नाजिल ना होने का ज़रिया होता है, ये हमारे लिए सबब ख़त्म हो गया। लेकिन दूसरा चीज़ तो हमारे पास मौजूद है, हम इस्तिग़फ़ार कर सकते हैं ताकि अल्लाह के अज़ाब से महफूज रह सके। इसके बाद आयत नंबर 38 में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने काफिरों को पैगाम दिया और कहा قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि आप इन काफिरों से कह दीजिए कि अगर ये लोग बाज आ जाएं, यानी जो गलतियां, जो कुफार, जो शिर्क, जो कुफ्र ये लोग करते हैं, अगर इससे ये लोग रुक जाएंगे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इनके माजी के जो गुनाह हैं वो सब माफ़ कर देगा। अल इस्लामु यहदिमु मा काना क़ब्ला, इस्लाम जब आदमी ले कबूल कर लेता है तो उससे पहले के सारे गुनाह उसके माफ़ कर दिए जाते हैं। लिहाजा अल्लाह ताला ने कहा कि इन काफिरों से कह दीजिए कि अगर ये बाज आ जाएं, इन लोगों ने अपनी इस्लाह कर ली, कुफ्र से रुक गए, तो अल्लाह ताला इनके पिछले सारे गुनाहों को माफ़ कर देगा। और अगर इन्होंने ऐसा नहीं किया तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा कि फ़क़द मदद सुन्नतुल अव्वलीन, कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की जो सुन्नत है ना जो गुजर चुकी है वही मामला अल्लाह रब्बुल आलमीन इनके साथ करेगा। जैसे गुज़िश्ता अक़वाम को अल्लाह ताला ने जो है अज़ाब दिया वैसे ही इन लोगों को अज़ाब देगा।
अब इस पारे की आखिरी दो आयतें बची है, सेकंड लास्ट आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकून फितनतुन व यकून अद्दीन कुल्लुहु लिल्लाह फ़इन इंतहौ फ़इन अल्लाह बिमा तअमलूना बसीर बिमा यअमलूना बसीर। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस आयत में हुक्म दिया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए लड़ते रहें, जिहाद करते रहें और शिर्क को यहाँ तक के शिर्क ख़त्म हो जाए। अल्लाह ताला ने कहा वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकून फितनतुन के तुम क़िताल करते रहो यहाँ तक के जो फितना है यानी शिर्क है वो ख़त्म हो जाए और पूरा का पूरा दिन अल्लाह के लिए होकर के रह जाए, उस वक्त तक जो है अल्लाह की राह में किताल करते रहो। और आखिरी आयत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बताया, चूंकि जो है इस बारे में तकरीबन जो है जंग ही की बात मुसलसल चल रही है और आगे भी आएगी, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस बारे के आखिरी में फरमाया फइन तवल्लौ फअलमू अन्नल्लाहा मौलाकुम निअमल मौला व निअमन नसीर कि अगर रूगरदानी करें तो यकीन रखें कि अल्लाह ताला तुम्हारा कारसाज है, अगर ये लोग इनकार करें तो आप परेशान ना हो, अल्लाह रब्बुल आलमीन आपका साथ देगा, जिसका साथ कोई नहीं देता उसका साथ अल्लाह रब्बुल आलमीन देता है और फरमाया वो बहुत अच्छा कारसाज है और बहुत अच्छा मददगार है। फनिअमल मौला व निअमन नसीर, बहुत अच्छा अल्लाह रब्बुल आलमीन कारसाज भी है और मददगार भी है। ये नवे पारे की आखिरी आयत थी जो हमने आज पढ़ी। अल्हम्दुलिल्लाह पारे नौ का खुलासा भी मुकम्मल हुआ, उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आया होगा। मैं बहुत कोशिश कर रहा हूँ कि आसान अल्फाज में आप लोगों को समझाऊँ ताकि बड़ी आसानी से आप समझ सकें और इन चीज़ों को अपने जहनों में रख सकें कि नौवे पारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन चीज़ों को बयान किया है। इंशाअल्लाह अगले दर्स में हम लोग दसवें पारे का खुलासा देखेंगे। अल्लाह ताला से दुआ करते हैं अल्लाह ताला मुझे और आपको उसके फरामीन के मुताबिक ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाएं। अल्लाह रब्बुल आलमीन किताब व सुन्नत पर अमल करने वाला बनाएं, इन बातों को याद रखने वाला और इनमें जो बुराइयां जो बुरी बातों का जिक्र है जो बुरी खसलतों का जिक्र है अल्लाह ताला उससे महफूज रखने वाला मुझे और आपको बनाए। आमीन व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।